के अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख की तकरीर के दौरान सिंध असेंबली में शोर शराबा हंगामा। हलीम आदिल ने कहा कि उनके आखिरी दिन आने वाले हैं। हुकूमती अरकान ने कहा कि हम हलीम आदिल शेख की फजूल बातें नहीं सुनेंगे। फिर इंक्वायरी अगर होगी और ये इन्होंने कल भी मैं वही तो आपको बता रहा हूँ इन्होंने बंद कर दी है कि यहाँ बैठ के आप इंक्वायरी नहीं कर सकते। आप एप्लीकेशन मूव करें, ज्यादा ही आउट ऑफ वे जा रहे हैं। अगर एक टॉपिक पर बात करें तो अच्छा है। उधर देखो, इधर नहीं देखो, उधर देखो, उधर देखो, उधर देखो, बच्चा उधर देखो, उधर देखो। मुझे और इसी पर बात करेंगे। अरबाब चांडे हमारे साथ मौजूद है। अरबाब बताएगा क्या सूरत हाल पेश आई? आज ही सिंध असेंबली में आज जैसे ही अपोजिशन लीडर ऐवान में पहुंचे तो नारेबाजी शुरू हो गई थी, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा तामुल पैदा हुआ। लेकिन जब हलीम आदिल शेख ने तकरीर शुरू की और उन्होंने वो जो ज़ेर हिरासत एक शेर लिखा था उसमें जो है वो हंगामा आ रही शुरू हुई। और हलीम आदिल शेख ने कहा कि आप वजीर आला और मेरी कुर्सी के दरमियान सिर्फ 3 फुट का फासला है और उसके बाद ये जल्द फासले तय हो जाएंगे, आप इधर और हम उधर होंगे। इस पर जो है अपोजिशन के जो अरकान है उन्होंने हलीम आदिल शेख के हक में नारेबाजी की। तो उधर से जो सरकारी बेंचों पर बैठे हुए उन्होंने कहा कि हम आपकी फजूल बातें नहीं सुनेंगे। उस पर उन्होंने भी जो है वो शोर शराबा शुरू किया। स्पीकर जो है इस दौरान दोनों को तामुल का कहते रहे, लेकिन चूंकि बात ऐसे हुई कि एक ही वक्त में तकरीबन 100 से ज्यादा अरकान असेंबली शेम शेम, गो गो, नो नो, चोर चोर, डाके डाके, करप्शन मुख्तलिफ इल्जाम लगाए और शायद ऐसी भी बातें की होगी जो कि शोर के दौरान किसी को सुनाई नहीं थी। इस हंगामा आ रही से पूरा ऐवान मछली मार्केट में तब्दील हो गया, जिसकी वजह से स्पीकर के लिए अब ये मुमकिन नहीं रहा कि वो ऐवान को आगे बढ़ाए। इसके बाद स्पीकर सिंध असेंबली आला सुराज दुरानी ने इजलास मुलतवी कर दिया। इजलास मुलतवी करना पड़ा। बहुत शुक्रिया आपका अरबाब। Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.